स्वागत है जी आप सभी का हमारी एक और नई वीडियो के अंदर। तो कैसे हो आप लोग? आई होप राम भाई सर भाई ना तो भाई उठ ले सो सुबह और अब चलते हैं खेत में। सुबह तो कौन भाई, बस ये लेट सोए तो हमारे लिए सुबह है 10 बज गए। वैसे तो टाइम दिखा दो आप सभी को, 10 बज गए भाई। अब खेत में चलते हैं। और खेत में आज क्या काम है अपना, आज जहाँ पे भाई फार्म हाउस में लग रहा है नहीं, वहाँ पे लगभग काम कंप्लीट होने वाला है। जो चुनाई का काम है, इंटो का काम, वो कंप्लीट हो लिया। प्लस्तर चल रहा है, मिस्त्री प्लस्तर कर रहे, एक दो काम और उन पकड़वाने हैं, वो कर देंगे। अब भाई आगे बारी शेड लगवाने की। शेड जो अपना बहुत बड़ा है और भाई कम से कम 10-15 लाख रुपया शेड है। तो आज एक दो मिस्त्री को बुलाते हैं, उनसे कोटेशन लेते हैं, उनका दिमाग देखते हैं कौन सा किस हिसाब से बताता है, कौन सा अच्छे हिसाब से और कम खर्चा बताओगा उस पर काम कराऊंगे। काम बढ़िया होना चाहिए। चल खर्चा तो फिर भी देख रहे हैं, जब काम इतना बड़ा है तो खर्चा चलता रहा है। पर जाकर पता लगेगा। अब खेत में चलते हैं और टीम वाले को सारा को फ़ोन मारता हूँ, सारा ने बुलाता हूँ वहीं पर, और एक दो मिस्त्री ने बुलाऊँ तो उन्हें कोटेशन लेवा। बाकी आपसे भी दिखाता हूँ खेत में क्या काम चल रहा है। मानन और उठाला करता है और थार ले ला अपनी। काफ़ी टाइम हो गया थार चलाया, 3-4 दिन तो मैं चला रहा। आपसे भी नहीं देखी वीडियो में, वीडियो नहीं बन पाई जब थार चलाई। आपसे भी सोच रहे होगे कि फॉर्च्यूनर ने चला रहा। नहीं भाई, थार निकाल रखी है, वो देखो पीछे खड़ी है। शिफ्ट साइड में लगा दी, फॉर्च्यूनर भी साइड में लगा रखी, परली साइड। एक बार चलते हैं। शेर की टर्बो पता नहीं कदा होगी यार, मन हाँ लगता है इनू खड़ा रहो उदास सा। टर्बो आने वाली 1-2 दिन में इसकी। बस आज फोन करके पूछता हूँ इसकी टर्बो किधर रहेगी। फिर टर्बो लगा गए, फिर चला छोड़ा यू बढ़िया। और थोड़ा काम अपग्रेड करेंगे इसमें, इसलिए नहीं कर पा रहे क्योंकि भाई जगह नहीं है यहाँ पे। घर में सारे ट्रैक्टर खड़े, जगह तो बहुत बढ़िया, पब्लिक दुखी करती है, कोई ना कोई आया रहता है भाई, उनसे मिलना पड़ता है। तो ट्रैक्टर खुला पड़ा रहा है और नट बोल्ट सारी चीज़ खूज हैं। तो खेत में काम करेंगे और इतना वेट करते हैं थोड़ा सा, और 1 मंथ या 20 दिन उसके बाद अपना सारा कंप्लीट हो जानी। आराम से प्यार तक ट्रैक्टर में काम करेंगे। और अब की बार हम दिखाऊंगे क्या पावर हो ट्रैक्टर, मार पारा कर दूँगा लास्ट। अभी तो बहुत पावर पड़ी इसके बाद, बहुत ज़्यादा। ये मान लो जितनी आपसे भी देखी नहीं, वो तो बहुत कम है। असली पावर तब काम करवाऊंगा ऐसा खेत में, वहाँ पर खड़े आ रहे खुदे करेंगे। तो चलते एक बार थार निकाल ले, चाबी मैंने ले ली। मानो आजा, मानो तू जा सिम सिम, समझदार है थोड़ी सी।